ಕ್ಷೇತ್ರವನ್ನು ಶತಾಯ ಗತಾಯ ಗೆಲ್ಲಲೇಬೇಕಂತ ಪಣತೊಟ್ಟಿರುವಂತಹ ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿ ಬಿಜೆಪಿ ಅಭ್ಯರ್ಥಿಗಳಿಗೆ ನಮೋ ಆಪ್ ಮೂಲಕ ಇವತ್ತು ಪಾಠ ಮಾಡಲಿದ್ದಾರೆ. ಕೆಲವೇ ಕ್ಷಣಗಳಲ್ಲಿ ತನ್ನದೇ ಆಪ್ ಮೂಲಕ ಪ್ರಧಾನಿ ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿ ಸಂವಾದ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವನ್ನ ನಡೆಸ್ತಾರೆ. ಬಿಜೆಪಿ ಅಭ್ಯರ್ಥಿಗಳು, ಪದಾಧಿಕಾರಿಗಳು ಕಾರ್ಯಕರ್ತರಿಗೆ ಎಲೆಕ್ಷನ್ ಟಿಪ್ಸ್ ಕೊಡ್ತಾರೆ ಅಂತ ಹೇಳಲಾಗ್ತಾ ಇದೆ. ಚುನಾವಣಾ ರಣತಂತ್ರದ ಬಗ್ಗೆ ಕಾರ್ಯಕರ್ತರ ಜೊತೆ ಮಹತ್ವದ ಚರ್ಚೆ ಇವತ್ತು ನಡೆಸ್ತಾರೆ. ಕೆಲವೇ ಕ್ಷಣಗಳಲ್ಲಿ ತನ್ನದೇ ಆಗಿರುವಂತಹ ನಮೋ ಆಪ್ ಮೂಲಕ ಪ್ರಧಾನಿ ಮೋದಿ ಸಂವಾದ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಆಗುತ್ತೆ. ಎಸ್ ವೀಕ್ಷಕರೇ, ಪ್ರಧಾನಿ ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿ ನಮೋ ಆಪ್ ಮೂಲಕ ಸಂವಾದ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವನ್ನ ಈಗ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ ಅನ್ನುವಂತಹ ಮಾಹಿತಿ ತಿಳಿದು ಬರ್ತಾ ಇದೆ. ಇನ್ನೇನು ಕೆಲವೇ ಕ್ಷಣಗಳಲ್ಲಿ ಅವರು ಆ ಸಂವಾದ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವನ್ನ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಆಪ್ ಮೂಲಕ ಲೈವ್ ಸಂವಾದ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ನಡೆಯುತ್ತೆ. ಅದರಲ್ಲಿ ಪದಾಧಿಕಾರಿಗಳು, ಬಿಜೆಪಿಯ ಅಭ್ಯರ್ಥಿಗಳು ಕಾರ್ಯಕರ್ತರು ಟಿಪ್ಸ್ ಕೊಡ್ತಾರೆ. ಈ ಬಾರಿ ಶತಾಯ ಗತಾಯ ವಿಧಾನಸಭಾ ಎಲೆಕ್ಷನ್ ಅನ್ನ ಕರ್ನಾಟಕದಲ್ಲಿ ಗೆಲ್ಲಲೇಬೇಕು ಅಂತ ಪಣ ತೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿ. ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿ ಇನ್ನೂ ಕರ್ನಾಟಕಕ್ಕೆ ಪ್ರಚಾರಕ್ಕೆ ಕಾಲಿಟ್ಟಿಲ್ಲ. ಆದ್ರೆ ಆಪ್ ಮೂಲಕ ಇವತ್ತು ಅಭ್ಯರ್ಥಿಗಳಿಗೆ ಮಹತ್ವದ ಪಾಠವನ್ನ ಮಾಡ್ತಾರೆ ಅನ್ನುವಂತಹ ಮಾಹಿತಿ ತಿಳಿದು ಬರ್ತಾ ಇದೆ. ಕಾದು ನೋಡಬೇಕು ಯಾವ ರೀತಿಯ ಡೆವಲಪ್ಮೆಂಟ್ಸ್ ಇವತ್ತು ಆಗುತ್ತೆ ಅನ್ನೋದು. ಯಾಕಂದ್ರೆ ಬಿಜೆಪಿಯಲ್ಲಿ ಆಲ್ರೆಡಿ ಹಲ್ಚಲ್ ಹಬ್ಬಿದೆ. ವಿಜೇಂದ್ರನ ವಿಷಯವಾಗಿ ಯಡಿಯೂರಪ್ಪನವರ ಮಗ ವಿಜೇಂದ್ರ ಏನಿದ್ದಾರೆ, ವರುಣಾ ಕ್ಷೇತ್ರದಿಂದ ಅವರಿಗೆ ಟಿಕೆಟ್ ಕೈ ತಪ್ಪಿದೆ. ಇದೇ ವಿಷಯ ಅಲ್ಲ, ಹಲವಾರು ವಿಷಯಗಳ ಕುರಿತು ಇವತ್ತು ಸಂವಾದ ನಡೆಸುತ್ತಾ ಅಥವಾ ಈ ಸಂವಾದದಲ್ಲಿ ಈ ಬಗ್ಗೆ ಮಾತನಾಡ್ತಾರಾ? ಇಲ್ಲಿ ಎದ್ದಿರುವಂತಹ ಭಿನ್ನಮತ ಶಮನಕ್ಕೆ ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿ ಇವತ್ತು ನಡೀತಾ ಇರುವಂತಹ ಸಂವಾದದಲ್ಲಿ ಮಾತನಾಡ್ತಾರಾ? ಯಾವ ರೀತಿ ಎಲೆಕ್ಷನ್ ನ ಗೆಲ್ಲಬೇಕು, ಅಭ್ಯರ್ಥಿಗಳು ಯಾವ ರೀತಿ ಕಸರತ್ತು ನಡೆಸಬೇಕು, ಅಭ್ಯರ್ಥಿಗಳು ಯಾವ ರೀತಿ ಪ್ರಚಾರ ಮಾಡಬೇಕು, ಏನೇನು ಸ್ಟ್ರಾಟಜಿಗಳನ್ನ ಯೂಸ್ ಮಾಡ್ಕೋಬೇಕು ಅನ್ನೋದನ್ನ ಇವತ್ತಿನ ಸಂವಾದ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದಲ್ಲಿ ಹೇಳ್ತಾರಾ ಅನ್ನೋದು ಕಾದು ನೋಡಬೇಕು. ಇವತ್ತಿನ ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿ ಅವರ ಸಂವಾದ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ತುಂಬಾನೇ ಇಂಪಾರ್ಟೆನ್ಸ್ ಪಡ್ಕೊಂಡಿದೆ ಅಂತಾನೆ ನಾವು ಹೇಳ್ಕೋಬಹುದು. ಕರ್ನಾಟಕ ಕುರುಕ್ಷೇತ್ರವನ್ನ ಗೆಲ್ಲಲು ಬಿಜೆಪಿ ಅಭ್ಯರ್ಥಿಗಳಿಗೆ ಕೆಲವೇ ಕ್ಷಣಗಳಲ್ಲಿ ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿ ಪಾಠ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಈ ಕುರಿತಂತೆ ಹೆಚ್ಚಿನ ಅಪ್ಡೇಟ್ಸ್ ಕೊಡ್ತಾರೆ ನಮ್ಮ ಪ್ರತಿನಿಧಿ ರವೀಶ್. ರವೀಶ್, ಎಷ್ಟೊತ್ತಿಗೆ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ ಈ ಸಂವಾದದಲ್ಲಿ, ಯಾವೆಲ್ಲ ಅಂಶಗಳನ್ನ ಮಾತಾಡಬಹುದು ಅವರು? ಈಗಾಗಲೇ ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿ ಅವರ ಒಂದು ವಿಡಿಯೋ ಕಾನ್ಫರೆನ್ಸ್ ಅಲ್ಲಿ ಸಾಕಷ್ಟು ಸಿದ್ಧತೆ ಕೂಡ ನಡೆದಿದೆ. ಇನ್ನೇನು ಕೆಲವೇ ಕ್ಷಣಗಳಲ್ಲಿ ಒಂದು ವಿಡಿಯೋ ಕಾನ್ಫರೆನ್ಸ್ ಕೂಡ ನಡೆಯುತ್ತೆ. ಅಂದ್ರೆ ಪ್ರಮುಖವಾಗಿ ಇಲ್ಲಿ ಚುನಾವಣಾ ಸಿದ್ಧತೆ ಬಗ್ಗೆ ಮತ್ತೆ ಚುನಾವಣೆಯನ್ನು ಹೇಗೆ ಎದುರಿಸೋದು ಅನ್ನೋ ಬಗ್ಗೆ ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿ ಅವರು ಸಂವಾದ ನಡೆಸ್ತಾರೆ ಅಂತ ಕೂಡ ಹೇಳಲಾಗ್ತದೆ. ಅಂದ್ರೆ ಎಲ್ಲ 824 ಬಿಜೆಪಿ ಅಭ್ಯರ್ಥಿಗಳ ಜೊತೆ ಸಂವಾದವನ್ನು ಕೂಡ ನಡೆಸ್ತಾರೆ. ಆದ್ರೆ ಪ್ರಮುಖವಾಗಿ ಇಲ್ಲಿ ಕೇಳಬರ್ತಾ ಇರತಕ್ಕಂಥದ್ದು, ಇಲ್ಲಿ ಸಂವಾದ ನಡೆಯುತ್ತೆ ಕೇವಲ ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿ ಅವರು ತಮ್ಮ ಭಾಷಣಕ್ಕಷ್ಟೇ ಸೀಮಿತ ಮಾಡ್ತಾರೋದನ್ನು ಕೂಡ ಕಾದು ನೋಡಬೇಕಾಗಿದೆ. ಯಾಕೆಂದ್ರೆ ಕೇವಲ ಅರ್ಧ ಗಂಟೆಯಲ್ಲಿ ಅವರು ಭಾಷಣ ಮುಗಿಸುವ ವಿಡಿಯೋ ಕಾನ್ಫರೆನ್ಸ್ ಅನ್ನು ಕೂಡ ಮುಗಿಸಬೇಕಾಗಿರುತ್ತೆ. 9:00 to 9:30 ಟೈಮ್ ಕೊಟ್ಟಿದ್ರು. ಹಾಗಾಗಿ ಸಂವಾದ ನಡೆಯುತ್ತೋ ಅಥವಾ ಕೇವಲ ಅವರ ಕ್ಲಾಸ್ ಮಾತ್ರ ಮುಗಿದು ಬಿಡುತ್ತೋ ಅನ್ನೋದನ್ನು ಕೂಡ ಕಾದು ನೋಡಬೇಕಾಗಿದೆ. ಇನ್ನೇನು ಕೆಲವೇ ಕ್ಷಣಗಳಲ್ಲಿ ಆ ಒಂದು ವಿಡಿಯೋ ಕಾನ್ಫರೆನ್ಸ್ ಆರಂಭ ಆಗುತ್ತೆ. ಓಕೆ, ಬಿಜೆಪಿಯ ಇಂತಿಷ್ಟು ಅಭ್ಯರ್ಥಿಗಳು ಇದೇ ಪ್ಲೇಸ್ ಅಲ್ಲಿ ಕೂತ್ಕೊಂಡು ಸಂವಾದ ಮಾಡಿಸಬೇಕಂತ ಏನಾದರೂ ಭಾಗಗಳಲ್ಲಿ ಕಾರ್ಯ ನಿರತರಾದ ಕಾರ್ಯಕರ್ತ ಬಂಧುಗಳಿಗೆ ನಮಸ್ಕಾರ. ತಾಂತ್ರಿಕ ಮಾಧ್ಯಮದ ಮೂಲಕ ತಂಬೋಡನೆ ಚರ್ಚೆ ನಡೆಸುವ ಅವಕಾಶ ನನಗೆ ದೊರೆತಿದೆ. ಈ ಚರ್ಚೆಗೆ ತಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೂ ಸ್ವಾಗತ. ಕರ್ನಾಟಕಕ್ಕೆ ಮೇರೆ ಸಭಿ ಸಾಥಿಯೋ, ಮೇ ಕ್ಷಮಾ ಪ್ರಾರ್ಥಿ ಹೂ ಕಿ ಇಚ್ಛಾ ಹೋತೆ ಭೀ ಕನ್ನಡ ನಹಿ ಸಿಖ ಪಾಯಾ ಔರ್ ಇಸ್ಲಿಯೆ ಬಾಕಿ ಕಾ ಸಂವಾದ ಆಪ್ಸೆ ಹಿಂದಿ ಮೇ ಕಭಿ ಬೀಚ್ ಬೀಚ್ ಮೇ ಅಂಗ್ರೇಜಿ ಮೇ ಕರ್ ಲೂಂಗಾ. ಕರ್ನಾಟಕಕ್ಕೆ ವಿಕಾಸ್ ಕೆ ಲಿಯೆ ಭಾರತೀಯ ಜನತಾ ಪಾರ್ಟಿ ಕಾ 3 ಸೂತ್ರೀಯ ಎಜೆಂಡಾ ಹೈ. ಡೆವಲಪ್ಮೆಂಟ್, ಫಾಸ್ಟ್ ಪೇಸ್ ಡೆವಲಪ್ಮೆಂಟ್ ಆರ್ ಆಲ್ ರೌಂಡ್ ಡೆವಲಪ್ಮೆಂಟ್. ಡೆವಲಪ್ಮೆಂಟ್, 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 ವಿಕಾಸ್, ವಿಕಾಸ್, ವಿಕಾಸ್. ಭಾಜಪಾನೆ
पॉलिटिक्स ऑफ डेवलपमेंट को प्राथमिकता दी है और चीजों में उलझने के बजाय डेवलपमेंट पर ही ध्यान केंद्रित करके हम सरकार भी चलाते हैं, चुनाव के मैदान में भी जाते हैं और जनता के बीच भी डंके की चोट पर आंख में आंख मिला करके डेवलपमेंट के मुद्दों की बात करते हैं। मैं जानता हूं पहले राजनीतिक दल सरकारें डेवलपमेंट के मुद्दों से कतराती थी, डरती थी, चर्चा करना पसंद नहीं करती थी, क्योंकि डेवलपमेंट ऐसी चीज है जिसको नापा जा सकता है, मेजरेबल होती है। पहले क्या था अब क्या है, पहले गति कितनी थी अब गति कितनी है, पहले कहां पहुंचे थे अब कहां पहुंचे, इसका लेखा जोखा होता है। और ये उन राजनीतिक दलों को मंजूर नहीं है, क्योंकि जिन्होंने पूरी राजनीति जाति के आधार पर, पंथ के आधार पर, संप्रदाय के आधार पर, बिरादरियों के आधार पर, अगड़े पिछड़ों के आधार पर न जाने कितने टुकड़े समाज के करते रहे, और ये चालाक लोग क्या करते हैं, हर बार एक जाति समूह को एक ऐसा लॉलीपॉप पकड़ा देते हैं कि उस पूरे चुनाव में वो उसी के अंदर फंस जाता है और भावनावश वोट करने के लिए प्रेरित हो जाता है। दूसरा चुनाव आता है तो उस समाज को छोड़ करके एक दूसरे गुट को पकड़ लेते हैं, फिर उसको कोई नया लॉलीपॉप पकड़ा लेते हैं। आप पिछले 5 या 10 चुनावों का एनालिसिस कीजिए, इन लोगों ने हर बार एक नए समाज, नए समूह को कुछ न कुछ झूठे वादे पकड़ा दिए और चुनाव में जीतने के बाद उनका उपयोग करने के बाद भूल गए और दूसरे गुट को पकड़ने में लग जाते हैं। मतदाता समूहों को बदलते जाते हैं, लॉलीपॉप नए नए डालते जाते हैं और अपनी राजनीति चलाते जाते हैं। हिसाब देने को तैयार नहीं है, जवाब देने को तैयार नहीं है। कोई इनकार कर सकता है कि भारत के राजनीतिक कल्चर की मुख्य धारा कांग्रेस के कुकर्म और कांग्रेस के पाप से जुड़ी हुई है? कोई इनकार नहीं कर सकता। और दलों में भी अगर कुछ बुराई आई है तो उसके पीछे भी राजनीतिक कल्चर कांग्रेस की मुख्य धारा के कारण आई है। जब तक कांग्रेस कल्चर को मुख्य धारा से मुक्ति नहीं दिलाएंगे, मैं नहीं मानता हूं कि हम देश में राजनीतिकरण का शुद्धिकरण कर पाएंगे। कार्यकर्ता भाइयों बहनों, हम विकास के मुद्दे पर चुनाव लड़ना चाहते हैं, हम संगठन की शक्ति पर चुनाव लड़ना चाहते हैं, हम जनता का विश्वास जीत करके चुनाव जीतना चाहते हैं, हम जनता को गुमराह कर करके चुनाव के मैदान में जाने के पक्षकार नहीं है। हमें उनको दिल जीतना है, उनका विश्वास जीतना है। और जनता जनार्दन का दिल जीत लेते हैं, विश्वास जीत लेते हैं, तो चुनाव कोई पराजित नहीं कर सकता। अब विकास की मैं बात करूं, इतना झूठ चलाया जा रहा, और आपको चौकन्ना रहना पड़ेगा, कांग्रेस पिछले 2-3 चुनाव में लगातार पराजय के बाद, पहले कभी वो 50 चीजों के अंदर 5-10 झूठ डाल देते थे, अब 50 बातों में 40-45 झूठ होते हैं और 5 का भी ठिकाना नहीं होता है। और इसलिए आपको झूठ का भी मुकाबला करना है, अपप्रचार का भी मुकाबला करना है, गुमराह करने के अलग अलग तरीके भी अपनाने होते हैं, विदेशी एजेंसियों को हायर करके रोजाना आपको गुमराह करने के षड्यंत्र चलने वाले हैं। ऐसे समय कार्यकर्ता डिगना नहीं चाहिए, उसका विश्वास डिगना नहीं चाहिए और इनके झूठ में उलझना भी नहीं चाहिए।
हमने अपने मुद्दों पर अपने नक्कर कामों पर हमें आगे बढ़ना है। अब आप देखिए कर्नाटक में विकास की बात मैं करूं, नेशनल हाईवे अथॉरिटी ऑफ इंडिया, आप कल्पना कर सकते हैं किस प्रकार से हमने काम किया है। यूपीए में इन दिनों भारत सरकार, यूपीए के समय क्या होता था और एनडीए के समय क्या होता था, आज भारतीय जनता पार्टी की दिल्ली में सरकार है, हमारे एनडीए के साथियों के साथ हम सरकार चला रहे हैं, अकेले कर्नाटक में 13 बड़े प्रोजेक्ट रोड के चल रहे हैं और जो आने वाले शताब्दी तक कर्नाटक के भाग्य में बहुत बड़ा रोल प्ले कर, करीब करीब 14,000 करोड़ रुपयों के काम आज वहां चल रहे हैं। उसी प्रकार से अगर मैं रोड का यूपीए और एनडीए की तुलना करूं, उनके पिछले 4 वर्ष में रोड में कितना खर्चा हुआ और एनडीए के कालखंड में 4 वर्ष में हमारी सरकार में मैं चार वर्ष का हिसाब देता हूं, उन्होंने यूपी जब कांग्रेस की सरकार थी दिल्ली में, सोनिया बहन की सरकार चल रही थी, तब 8,700 करोड़ रुपए 4 साल में रोड के लिए लगाए थे। मुझे आज संतोष के साथ कहना है कि कर्नाटक में हमारी सरकार आने के बाद दिल्ली से 27,000 करोड़ रुपया उदासीनता, 4 साल में 31 मेगावाट यानी करीब करीब 30 मेगावाट सोलार एनर्जी पर काम किया। इसी कर्नाटक में भारतीय जनता पार्टी जब दिल्ली में बैठी तो हमने इस साल 4 साल में 4,800 मेगावाट यानी कितना गुना, जरा हिसाब लगा दीजिए, ये काम उनके 4 साल हमारे 4 साल। अगर वहां की सरकार रुकावटें न डालती, राजनीति न करती, विकास में भी इस प्रकार के सगुफे न छोड़ती तो शायद आज हम कहीं और पहुंच जाते। लेकिन भाइयों बहनों, मैं आपको विश्वास दिलाना चाहता हूं, ये जो बदलाव का काम हम कर रहे हैं उसको मुझे कर्नाटक में ज्यादा और तेजी से बढ़ाना है और इसलिए मैं आपकी मदद चाहता हूं। मुझे विकास के लिए और आगे बढ़ना है, कर्नाटक को दुनिया के अग्रिम राज्यों की तरफ लोगों को देखने का मन कर जाए, उस प्रकार की कर्नाटक की ताकत है। बेंगलुरु के नौजवानों ने अपनी उंगली की ताकत से विश्व में बेंगलुरु का नाम रोशन किया है। ये सरकारें हैं जो रुकावटें बनकर के बैठी हैं और इसलिए भाइयों बहनों आप मुझे बताइए, कर्नाटक जैसा राज्य, संस्कारी लोग, शिक्षित लोग, मेहनत कश लोग, समाज जीवन में कभी कर्नाटक के लोगों की बुराई सामने नहीं आती है, इतना अच्छा समाज जीवन, लेकिन वहां भी माताओं बहनों को टॉयलेट से वंचित रखा गया। 4 साल में उन्होंने करीब 20 लाख टॉयलेट बनाए, हमने 4 साल में उससे भी डबल करीब करीब 34 लाख टॉयलेट बनाए। आप मुझे बताइए, अगर काम करना है तो तेजी आती है कि नहीं है? और पहले उन्होंने कितना खर्चा किया, करीब 350 करोड़ रुपया लगाया था, क्या ये गरीब के लिए काम है कि नहीं है? उनको शायद उनकी तो हिसाब किताब ऐसा है कि टॉयलेट बनाने का मतलब होता है बड़े बड़े धन्ना सेठों के लिए टॉयलेट बनाए जाते हैं। इन सारे कामों को तो आरोप लगाते हैं कि मोदी सब धन्ना सेठों के लिए काम करता है। आप मुझे बताइए, क्या कर्नाटक में 34 लाख लोगों के टॉयलेट बनाता है भारत सरकार, क्या वो धन्ना सेठों के लिए टॉयलेट बना रहे हैं क्या? मैं जरा पूछना चाहता हूं, जो धन्ना सेठों के नाम पर राजनीति करते हैं, जहर उगलते रहते हैं, आपको किसने रोका था? 4 साल में आपने टॉयलेट के पीछे सिर्फ 350 करोड़ रुपया लगाए। ये मोदी सरकार है जिसने 4 साल में 2,100 करोड़ रुपया लगाया।
कहां 350 करोड़ और कहां 2100 करोड़, क्या ये भी धन्ना सेठों के लिए बना है? कब तक झूठ बोलते रहोगे? कब तक कर्नाटक के लोगों के भाग्य को रोकने का प्रयास करोगे? और इसलिए कार्यकर्ता भाइयों बहनों, चुनाव के मैदान में डंके की चोट पर, हकीकतों के आधार पर विकास के मुद्दे को लेकर, आप मुझे बताएं, एलपीजी कनेक्शन, हमारे देश में मध्यम वर्गीय परिवार गैस के चूल्हे के लिए तरसता था, राजनेता गैस सिलेंडर की संख्या पर राजनीति करते थे, 4 साल में पूरे कर्नाटक में वो मुश्किल से 30 लाख गैस कनेक्शन दे पाए थे। भारतीय जनता पार्टी की दिल्ली में सरकार बनने के बाद हम लोगों को सामने गए के देने के लिए और हमने 50 लाख गैस कनेक्शन दिए और उसमें 9 लाख वो परिवार हैं जो गरीबी की रेखा के नीचे जीते हैं, जिन्होंने कभी सपना भी नहीं देखा था कि उनके घर में लकड़ी का चूल्हा बंद होकर के गैस का चूल्हा आएगा। 9 लाख परिवारों को मुफ्त में गैस कनेक्शन देने का काम किया है। किसने रोका था इनको? इनको ये जवाब नहीं देने हैं और इसलिए बड़े बड़े शब्दों का प्रयोग करना, कोई भी गाली देना, कोई भी झूठ फैला देना, हल्के से हल्की बातें कर देना, और इसलिए कार्यकर्ता भाइयों बहनों, हम विकास के मुद्दे पर नक्कर धरातल पर हकीकतों के आधार पर चुनाव के अंदर मैदान में उतरे हैं। हम बच्चों की पढ़ाई, युवाओं की कमाई, बुजुर्गों की दवाई, हम स्टार्टअप को मदद करना चाहते हैं, हम मुद्रा योजना के द्वारा देश के नौजवानों को अपने पैरों पर आत्मसम्मान के साथ खड़े रहकर के 2-4 नए लोगों को रोजगार देने का सामर्थ्य देना चाहते हैं और इसलिए गरीबी से अगर मुक्ति देश को लानी है तो गरीबों को एम्पावर करना पड़ेगा। और 2022 भारत की आजादी के 75 साल, आज आप जो सरकार चुनने वाले हो वो सरकार 2022 में आजादी के 75 साल मनाने वाली सरकार होगी। आप ऐसी सरकार बनाइए जो भारत सरकार 2022 में भारत के सपने देख रही है उसके अनुकूल हो। आप देखिए, हमने विकास को नई ऊंचाई पर ले जाने का प्रयास किया है, चाहे रोजगार का मामला हो, चाहे किसानों की भलाई का काम हो, चाहे महिलाओं की भागीदारी का विषय हो, चाहे नौजवानों के सपनों को साकार करने का काम हो, चाहे गांव हो या शहर हो, हर क्षेत्र में विकास के मुद्दे पर गए हैं। और कार्यकर्ता भाइयों बहनों, एक एक मतदाता तक पहुंचना, बाकी प्रचार वगैरह जो चलता है चलता रहेगा, भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं की फौज पूरी तरह मतदाताओं के साथ ही जुड़े, यही मेरा आग्रह है। कुछ कार्यकर्ताओं से मैं जरूर सवाल पूछने के लिए इजाजत दे रहा हूं, काफी लोग कब से वो टिक टिक कर रहे हैं, सब सवाल तो नहीं ले पाऊंगा क्योंकि आप जानते हैं आज मुझे कल सुबह चीन पहुंच जाना है, कुछ कार्यक्रम और भी बने हुए हैं, लेकिन चीन के दौरे से आने के बाद मैं कर्नाटक की जनता के दर्शन के लिए कर्नाटक आऊंगा, कर्नाटक की जनता के आशीर्वाद खुद आकर के मांगूंगा। लेकिन आज कार्यकर्ताओं से बात करने के लिए मेरे मन में विचार आया था और मैं भारतीय जनता पार्टी की कर्नाटक की टीम का बहुत आभारी हूं कि उन्होंने इस टेक्नोलॉजी के द्वारा आप सब कार्यकर्ताओं के साथ, आप सब उम्मीदवारों के साथ, आप इलेक्शन इंचार्ज के साथ मुझे मिलने का अवसर दिया। और चुनाव के मैदान में जाने से पहले ही दिन आपसे मुझे बात करने का अवसर मिला, ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। मैं चाहूंगा कि आप में से जो कार्यकर्ता कुछ सवाल पूछना चाहते हैं वो जरूर सवाल पूछे, लंबी बात तो नहीं कर पाऊंगा क्योंकि मैं भी नहीं चाहता हूं कि चुनाव का समय, आपका समय बहुत कीमती होता है, मतदाताओं के बीच में ही आपको रहना होता है और इसलिए आपका समय ज्यादा न लेते हुए आपकी शक्ति चुनाव के जंग में भारतीय जनता पार्टी को भव्य विजय और भाजपा का भव्य विजय, कर्नाटक के उज्जवल भविष्य का विजय है, इस सपने को लेकर के चलने के लिए शुभकामनाएं देता हूं। हम शुरू करेंगे आपकी तरफ बात करने के लिए, बताइए जी।
हरि ओम। हाँ बताइए सुनील जी। नमस्ते मोदी जी। नमस्ते नमस्ते नमस्ते। इस बार कर्नाटक का चुनाव में कमल खिला है, खिलेगा। इधर बूथ का काम बहुत अच्छा चल रहा है जी मोदी जी। बूथ लेवल कार्यकर्ता क्या काम कर रहा है, पक्ष को जीतने के लिए कार्यकर्ता का मंत्र क्या होना चाहिए, आपका मार्गदर्शन चाहिए। देखिए आप चुनाव में आपके पास 15 दिन बाकी है। जितने पुरुष कार्यकर्ता हो इतने ही महिला कार्यकर्ता होनी चाहिए, यह सबसे पहले नियम बना दीजिए। 10 अगर युवक हैं तो 10 युवतियां होनी चाहिए और सबके सब मैदान में होने चाहिए। पहले आपकी शक्ति डबल कर दीजिए, जितने पुरुष कार्यकर्ता हैं उतनी ही महिला कार्यकर्ता हो। दूसरा, हर कार्यकर्ता को परिवार बांट दीजिए, किसी कार्यकर्ता को 10 परिवार, किसी कार्यकर्ता को 5 परिवार, किसी कार्यकर्ता को 15 परिवार। आने वाले 15 दिन वो उसी 10-15 परिवारों से संपर्क बनाए रखे, लगातार संपर्क बनाए रखे, मतदाता केंद्र तक उनको ले जाना, उनका मतदान करवाना तक उनकी चिंता करें। आप देखिए चुनाव जीतने के लिए आपको किसी और चीज की जरूरत नहीं है। और इसलिए मैं कहूंगा कि चुनाव हमें विधानसभा का नहीं जीतना है, चुनाव हमें एमएलए का नहीं जीतना है, चुनाव हमें बूथ का जीतना है। जो बूथ जीतेगा वो जंग जीतेगा। बूथ जीतने की योजना बनाइए। अगर आपके विधानसभा क्षेत्र में 150 बूथ है तो 150 बूथ में से 150 के 150 बूथ में से कहां विजय प्राप्त कर सकते हैं, इसका आकलन कीजिए और आप देखिए आपको फायदा मिलेगा। और लोगों को घरों में जाकर के 15 मिनट 20 मिनट बात करने से फायदा होता है। भाषण से एक माहौल बनता है, चुनाव प्रचार से एक माहौल बनता है, लेकिन व्यक्तिगत रूप से बात करते हैं और मुद्दों के आधार पर बात करते हैं तो आप देखिए आप दिल जीत लेते हैं, जन जन को जीत लेते हैं और फिर चुनाव जीतना बहुत आसान हो जाता है। नमस्ते जी, शशिकला जी नमस्ते। नमस्ते भाई साहब, मेरा कोटि कोटि प्रणाम आपको। नमस्ते नमस्ते। बहुत ही खुश हो रही हूँ, खुश नसीब समझती हूँ। एक तो मुझे अच्छा लगा कि आपने भी मेरी तरह कमल लगा दिया। और मैं चाहूंगा भाजपा का कार्यकर्ता के शरीर पर 12 तारीख मतदान तक कमल होना चाहिए, चुनाव में नहीं, आदत डालनी चाहिए। मेरा हमेशा रहेगा सर जी। प्रश्न पूछूं? हाँ बता, पूछे पूछिए। तो भारत किसान प्रधान देश समझते हैं, भारत का आधार स्तंभ किसान है। तो पिछले 5 साल में मेरे कर्नाटका में किसानों का बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो गया, बहुत सारे आत्महत्या हो गई। तो आपके गवर्नमेंट से आज तक किसानों के लिए क्या क्या सोचा है और किसानों का इनकम डबल करने का क्या सोचा है, और जब हमारा गवर्नमेंट कर्नाटका में आएगा तो किसानों के लिए आप क्या बताएंगे सर? देखिए आपने किसानों का सवाल पूछा है और मैं मानता हूं ये बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है। आपने देखा होगा कि किसान को कम खर्च लागत से, कम खर्च से उसका खर्चा कम हो और कमाई कैसे हो। आपके कर्नाटक में मैं बीच में आया था तो मुझे किसानों से मिलने का मौका मिला और हमारे एक एमपी ने प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना का फायदा उठा करके बहुत ही अच्छे ढंग से किसानों को फायदा पहुंचाने की दिशा में उन्होंने काम किया। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना ये किसानों का को एश्योरेंस देती है, गारंटी देती है। इसका हम ज्यादा प्रचार प्रसार करेंगे, राज्य सरकार भी उसमें जुड़ेगी, फायदा होगा। दूसरा है एमएसपी। एमएसपी पहले भी घोषित होते थे लेकिन एमएसपी का लाभ किसान तक नहीं पहुंचता था क्योंकि सरकार खरीदी नहीं करती थी। हम राज्य सरकारों को और एफिशिएंट, आप जैसे उत्तर प्रदेश में हमारी योगी जी ने कितना बड़ा काम किया, पहले जहां गेहूं एमएसपी में 1.5 लाख 2 लाख 3 लाख टन लिया जाता था और
घोषणाएं हो जाती थी एमएसपी का ये दाम, लेकिन लेने की व्यवस्था ही नहीं थी, तो किसान को तो बेचारे को बाजार में जाकर के आधे पैसों से बेचना पड़ता था। योगी जी ने इतनी बड़ी व्यवस्था खड़ी कर दी और मुझे पिछली बार बताया शायद 10 गुना उन्होंने धान एमएसपी में खरीदने में सफलता पाई। अब आप मुझे बताइए कि एमएसपी घोषित करना एक बात है और इसके लिए राज्य सरकारों को एफिशिएंट बनाना होता है। कर्नाटक में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनते ही ये एफिशिएंसी आएगी जो किसान को उसका फायदा दे। ई मंडी, आज हमने 500 ई मंडी को बल दिया है, उसका लाभ मिलने वाला है। पशुपालन अतिरिक्त बल देना है, हमने बांस की खेती के लिए अलाउ कर दिया है। अगर हमारे खेत के किनारे पर हम बांस की खेती करते हैं तो आप देखिए कितना बड़ा लाभ होता है। आम कर्नाटक के लोगों को मैं एक और खबर भी देना चाहता हूं, कर्नाटक प्रदेश जो चंदन की खेती के कारण जाना जाता था, चंदन की लकड़ी के कारण जानता था, आपको पता है ऑस्ट्रेलिया ने हमारे यहां कर्नाटक से चंदन के स्पेसिमेन ले जाकर के एक बहुत बड़ा जंगल खड़ा कर दिया है। दुनिया के बाजार में अब कर्नाटक को ऑस्ट्रेलिया से मुकाबला करना पड़े ऐसी स्थिति पैदा हो गई है। सरकारें सोती रही भूतकाल में, हमें कर्नाटक की जो सबसे बड़ी ताकत है चंदन, उस पर बल देना है और दुनिया में अग्रिम पंक्ति में हमारे कर्नाटक की चंदन की लकड़ी और उससे बनी हुई चीजें जो लाखों लोगों को रोजगार देती है, हमारी अपनी निशान है, पहचान है, उसको बल देना, और इसलिए उस दिशा में हम काम कर रहे हैं। सॉइल हेल्थ कार्ड, किसान को जिस धरती माता से अपना पेट भरता है, समाज का पेट भरता है, देश का पेट भरता है, बच्चों की शिक्षा दीक्षा करता है, अगर वो धरती माता बीमार होगी तो क्या होगा। धरती माता, इसलिए सॉइल हेल्थ कार्ड, हमारी धरती माता की तबीयत कैसी है, वो कहीं बीमार तो नहीं हो गई, उसके अंदर कुछ कमियां तो नहीं आ गई, बिन जरूरी उसमें फर्टिलाइजर तो नहीं डाल दिया, बिन जरूरी उसमें पानी तो नहीं डाल दिया, दवाइयां तो नहीं डाल दी। हमारे किसान को आधुनिक और वैज्ञानिक खेती की ओर ले जाने के लिए ये काम करना है। सोलार पंप, जैसे मैंने कहा कि सोलार रिवोल्यूशन के लिए कर्नाटक में बहुत काम कर रहे हैं, आगे के दिनों में हम किसान को सोलार पंप की ओर ले जाना चाहते हैं। सूर्य शक्ति से चलने वाले पंप से ही वो पानी निकाले और ड्रिप इरिगेशन से आगे पहुंचाए, स्प्रिंकलर से पहुंचाए, उसका खर्चा कम हो जाएगा। हम वैल्यू एडिशन चाहते हैं। आपको मालूम होगा मैं कर्नाटक में बहुत पहले जब नई नई सरकार बनाई उसके कुछ ही महीनों में मैंने कर्नाटक में आकर के एक बहुत बड़ा एग्रीकल्चर में फूड प्रोसेसिंग का बड़ा पार्क का उद्घाटन किया था। अब पूरे देश में हम उसका नेटवर्क बना रहे हैं। हमने पूरा एक ग्लोबल लेवल का फूड का वैल्यू एडिशन के लिए, प्रोसेसिंग के लिए दुनिया के लोगों को बुलाया था। कर्नाटक में इसकी बहुत संभावना है। कर्नाटक में ऐसे उत्पादन हैं जिसका फूड प्रोसेसिंग के द्वारा हम दुनिया के अंदर अपना स्थान पैदा कर सकते हैं। तो ऐसी अनेक चीजें हैं जिस पर हम बल देना चाहते हैं और किसान को एक नए। अब आप देखिए यूरिया में नीम कोटिंग किया, यूरिया की चोरी बंद हो गई और नीम कोटिंग के कारण उत्पादन में 5%, 7%, 15% सुधार हो गया। हम डेयरी में बल देना चाहते हैं, पशुपालन को हम स्वीट रिवॉल्यूशन करना चाहते हैं, हनी मधु का उत्पादन, शहद का उत्पादन, हनी का उत्पादन। हमारा किसान अगर 50 भी पेटी रख लेता है अपने खेत में, फसल को तो फायदा करते ही करती है मधुमक्खी, लेकिन 1.5-2 लाख रुपया हमारा किसान आराम से शहद से कमा सकता है और शहद तो रखो खराब भी नहीं होता है, जब अच्छा दाम मिले बेच सकते हो, ये बॉटल में भर करके रख लो, जरूरत पड़ी जाके बेच के आ जाओ, कमाई कर सकते हो। ये सारी संभावनाएं हैं और इन संभावनाओं को लेकर के हम आगे बढ़ना चाहते हैं। हमारा समुद्री तट, हम ब्लू रिवॉल्यूशन पर जाना चाहते हैं। हमारे कर्नाटक का समुद्री तट है, हमारे मछुआरे भाइयों बहनों की जिंदगी बदलना चाहते हैं। हम समुद्री तट पर समुद्री के पानी से सीवीड की खेती करके उसमें से फर्टिलाइजर की बदली में दवाइयां, उसमें से फार्मास्यूटिकल के लिए दवाइयां, आज उस पर हम बल देना चाहते हैं। तो ऐसी चीजें जो आराम से कोई कर सके उन चीजों को लेकर के आना चाहते हैं
और टेक्नोलॉजी का उपयोग करना चाहते हैं, आधुनिकता का उपयोग करना चाहते हैं, और मुझे विश्वास है कि हम किसानों की जिंदगी बदलने में सफल होंगे। अच्छा लगा आपने मुझे कृषि के संबंध में बातें करने का मौका दिया। मानता हूं कि बेंगलुरु की जो दुर्दशा हुई है, बेंगलुरु की जनता का कोई दोष नहीं है। बेंगलुरु देश को आगे बढ़ाने में मदद करने वाला राज्य शहर है, राज्य है, उसका विकास देश को आगे ले जाने के लिए है और भारत सरकार इसके लिए प्रतिबद्ध है। आपने देखा होगा आपके ट्रैफिक के जो प्रॉब्लम थे, हमने करीब 7,000 करोड़ रुपए इस बजट में इस व्यवस्था से डाला है ताकि आपके यहाँ रेलवे का नया नेटवर्क आउटर में खड़ा हो जाए जो आपकी व्यवस्थाओं को करें, रोड का काम हो, नए नए ओवरब्रिज बनाने का काम हो, मेट्रो का काम हो, इस सब में वैज्ञानिक तरीके से प्रगति करना, उस दिशा को लेकर के हम चल रहे हैं। मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि बेंगलुरु हमने जो स्मार्ट सिटी की कल्पना की है, स्वच्छता की कल्पना की है, उन सारी चीजों को लेकर के आगे बढ़ने के लिए हम प्रयास करेंगे। मैं फिर एक बार आप सबको शुभकामनाएं देता हूं, लेकिन जब मैं यहां आपके बीच आ रहा था उसी समय मुझे उत्तर प्रदेश से एक दुखद समाचार मिले। उत्तर प्रदेश कुशीनगर में जो हमारे बच्चे स्कूल वैन में जा रहे थे वो रेलवे से टकरा गए, काफ़ी बच्चों की मृत्यु हो गई। बहुत बड़ी दुखद समाचार मुझे यहाँ आते ही सब मिला, बहुत पीड़ा हुई। उत्तर प्रदेश सरकार आवश्यक कार्रवाई करेगी, रेलवे डिपार्टमेंट आवश्यक कार्रवाई करेगा। लेकिन मैं फिर एक बार कर्नाटक के मेरे प्यारे भाइयों बहनों, मेरे कार्यकर्ता भाइयों बहनों, ये चुनाव आपके ताकत पर लड़ना है, आपके विश्वास पर जीतना है। आप अब आने वाले 12 मई तक एक पल भी किसी और काम के लिए नहीं खा पाएंगे, इसी काम में लगाएंगे। और मतदाताओं के बीच में जितना समय ज्यादा जाता है वो देखिए, कार्यकर्ताओं के बीच में समय कितना जाता है वो आज महत्व का नहीं है, मतदाताओं के बीच में जाना चाहिए। हमें मत को सक्रिय करना चाहिए, हमें मत को परिवर्तित करना चाहिए, हमें मत को मतदान बूथ तक ले जाना चाहिए। उन सारी चीजों पर आप ध्यान केंद्रित कीजिए। मैं रूबरू में आऊंगा, विस्तार से बहुत सी बातें बताऊंगा। आज मेरा इरादा कार्यकर्ताओं से मिलने का था, उम्मीदवारों से मिलने का था, उन सभी कार्यकर्ताओं से मिलना था जो टिकट चाहते भी थे लेकिन सबको टिकट नहीं मिल नहीं पाती, आप भी जानते हैं। लेकिन हम सब ने भारतीय जनता पार्टी के विजय के लिए, कमल खिलाने के लिए और कर्नाटक के भाग्य बदलने के लिए पूरी ताकत से काम करना है, पूरे विश्वास के साथ आगे बढ़ना है। अपप्रचार की आंधी के बीच सत्य को लेकर के चलना है, इसी एक विश्वास के साथ आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत धन्यवाद। ಎಸ್ ವೀಕ್ಷಕರೆ, ಇದು ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿ ಅವರ ಸಂವಾದ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವಾಗಿತ್ತು. ಸಂವಾದ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದಲ್ಲಿ ಅವರು ಕೃಷಿ ಬಗ್ಗೆ ಮಾತನಾಡಿದ್ರು, ಬೆಂಗಳೂರಿನ ಅಭಿವೃದ್ಧಿ ಬಗ್ಗೆ ಮಾತನಾಡಿದ್ರು, ಜೊತೆಗೆ ರೈತರ ಸಮಸ್ಯೆಗಳ ಬಗ್ಗೆ ಮಾತನಾಡಿದ್ರು. ಅವರಿಗೆ 3 ಜನ ಕಾರ್ಯಕರ್ತರು ಅಲ್ಲಿ ಕ್ವಶನ್ಸ್ ಕೇಳಿದ್ರು. ಅಂದ್ರೆ ಮೊದಲನೇದಾಗಿ ಅವರು ಹೇಗೆ ಬೆಂಗಳೂರನ್ನ ಡೆವಲಪ್ ಮಾಡ್ತೀರಾ ಅಂತ ಕ್ವಶನ್ ಕೇಳಿದಾಗ, ಬೆಂಗಳೂರಿನಲ್ಲಿ ಮಳೆ ಬಂದ್ರೆ ಸಾಕು, ತುಂಬಾ ನೀರು ಆವರಿಸ್ಕೊಂಡಿರುತ್ತೆ, ಆ ನೀರಿನ ಸಮಸ್ಯೆನ ಬಗೆಹರಿಸ್ತೀವಿ, ಜೊತೆಗೆ 20-30 ವರ್ಷದವರೆಗೆ ಬೆಂಗಳೂರನ್ನ ಹೇಗೆ ಡೆವಲಪ್ ಮಾಡಬೇಕು ಅನ್ನೋದರ ಕುರಿತು ನಾವೆಲ್ಲ ಚಿಂತೆ ಮಾಡ್ತೀವಿ, ಆ ಕುರಿತು ಕೆಲಸ ಮಾಡ್ತೀವಿ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರು. ಜೊತೆಗೆ ಶಶಿಕಲಾ ಎಂಎಲ್ಎ ನಿಪ್ಪಾಣಿಯವರು ಅವರು ಕ್ವಶನ್ ಮಾಡಿದ್ರು, ಕೃಷಿಗೋಸ್ಕರ ಏನ್ ಮಾಡ್ತೀರಾ, ರೈತರಿಗೋಸ್ಕರ ಏನೆಲ್ಲ ಮಾಡ್ತೀರಾ ಅಂತ ಅಂದಾಗ, ಪ್ರಧಾನಮಂತ್ರಿ ಫಸಲ್ ಭೀಮಾ ಯೋಜನೆಯಲ್ಲಿ ಯಾವೆಲ್ಲ ಅಂಶಗಳಿವೆ ಅದನ್ನ ಅವರು ವಿವರಿಸಿದ್ರು. ಜೊತೆಗೆ ಗಂಧಕ್ಕೋಸ್ಕರ ಕರ್ನಾಟಕ ತುಂಬಾನೇ ಫೇಮಸ್, ಆಸ್ಟ್ರೇಲಿಯಾ ಜೊತೆ ಕಾಂಪಿಟೇಷನ್ ಇರುವಂತಹ ಒಂದು ಪ್ರದೇಶ ಕರ್ನಾಟಕ, ಜೊತೆಗೆ ತುಂಬಾ ಒಳ್ಳೆಯ ಬೆಳೆಗಳು ಕರ್ನಾಟಕದಲ್ಲಿ ಬೆಳೆಯುತ್ತೆ, ಇದನ್ನ ವಿಶ್ವವ್ಯಾಪಿಯಾಗಿ ನಾವು ಹರಡಬೇಕು, ಆ ಕೆಲಸವನ್ನ ನಾವು ಮಾಡ್ತೀವಿ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರು. ಜೊತೆಗೆ ಸುನೀಲ್ ಮೊದಲನೇದಾಗಿ ಅವರು ಫೋನ್ ಮಾಡಿದ್ರು, ಬೂತ್ ಮಟ್ಟದಲ್ಲಿ ನಾವು ಹೇಗೆ ಸ್ಟ್ರಾಂಗ್ ಆಗಬೇಕು ಅನ್ನುವಂತಹ ಕ್ವಶನ್ ಅನ್ನ ಕೇಳಿದ್ರು. ಆಗ ನೀವು
ಹತ್ತು ಜನ ಏನು ಪುರುಷ ಕಾರ್ಯಕರ್ತರು ಇದ್ರೆ ಹತ್ತು ಜನ ಮಹಿಳಾ ಕಾರ್ಯಕರ್ತರು ಜೊತೆಯಾಗಿ ಕೆಲಸ ಮಾಡಬೇಕು, ಒಬ್ಬೊಬ್ಬ ಕಾರ್ಯಕರ್ತರಿಗೆ ಹತ್ತತ್ತು ಕುಟುಂಬಗಳನ್ನ ಕೊಡಿ, ಆ ಒಂದೊಂದು ಕುಟುಂಬದಲ್ಲಿ ಅವರು 15-20 ನಿಮಿಷ ಮಾತನಾಡಬೇಕು, ಅವರ ಜೊತೆ ಸಂವಾದವನ್ನ ನಡೆಸಬೇಕು, ಏನೆಲ್ಲ ಪ್ಲಾನ್ಸ್ ಇದೆ, ಏನೆಲ್ಲ ಮಾಡ್ತೀವಿ, ಕಳೆದ ಸರ್ಕಾರ ಮತ್ತು ಈ ಸರ್ಕಾರಕ್ಕೆ ಅಲ್ಲಿ ಸಮತೋಲನ ಹೇಗಿದೆ, ನಾವು ಅದನ್ನ ಹೇಗೆ ಮುನ್ನಡೆಸಿಕೊಂಡು ಹೋಗ್ಬೇಕು, ಏನೆಲ್ಲ ಅಭಿವೃದ್ಧಿ ಕಾರ್ಯಗಳನ್ನ ಮಾಡಬೇಕು, ಈಗ ಇರುವಂತಹ ಪರಿಸ್ಥಿತಿ ಮತ್ತೆ ನಮ್ಮ ಸರ್ಕಾರ ಬಂದ್ರೆ ಏನೆಲ್ಲ ಅಭಿವೃದ್ಧಿ ಮಾಡ್ತೀವಿ ಅನ್ನೋದನ್ನ ತಿಳಿಸ್ಕೊಡ್ಬೇಕು ಅಂತ ಪ್ರಧಾನಿ ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿ ಅವರು ಹೇಳಿದ್ರು. ಜೊತೆಗೆ ಇದು ಒಂದಿಷ್ಟು ಕಿರು ನೋಟು ಅಷ್ಟೇ, ನಾನು ಕರ್ನಾಟಕಕ್ಕೆ ಬಂದ ಮೇಲೆ ಸಂಕ್ಷಿಪ್ತವಾಗಿ ವಿವರಣೆಯನ್ನ ಕೊಡ್ತೀನಿ, ಆದ್ರೆ ಬೂತ್ ಮಟ್ಟದಿಂದ ಕೆಲಸವನ್ನ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಮಾಡಬೇಕು ಅಂತ ನಮೋ ಆಪ್ ಮೂಲಕ ಸಂವಾದ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದಲ್ಲಿ ಹೇಳಿದ್ರು. ಜೊತೆಗೆ ಕರ್ನಾಟಕಕ್ಕೆ ಬರೋಕೆ ಆಗ್ತಾ ಇಲ್ಲ, ಆದ್ರೆ ನಾನು ಚೀನಾ ಪ್ರವಾಸ ಮಾಡಿ ಬಂದ ನಂತರ ಖಂಡಿತವಾಗಿಯೂ ಕರ್ನಾಟಕಕ್ಕೆ ಬರ್ತೀನಿ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರು. ಮತ್ತೆ ಕೇಂದ್ರ ಸರ್ಕಾರದಿಂದ ಕರ್ನಾಟಕಕ್ಕೆ ಏನೆಲ್ಲ ಕೊಡುಗೆಗಳಿವೆ ಆ ಎಲ್ಲಾ ಕೊಡುಗೆಗಳನ್ನ ವಿವರಿಸ್ತಾ ಹೋದ್ರು. ಪ್ರಮುಖವಾಗಿ ಅಲ್ಲಿ ರೈಲ್ವೆ ಬಗ್ಗೆ ಹೇಳಿದ್ರು, ಜೊತೆಗೆ ರಸ್ತೆ ಬಗ್ಗೆ ಹೇಳಿದ್ರು, ರೈತರಿಗೆ ಏನೆಲ್ಲ ಅನುಕೂಲವನ್ನ ಮಾಡಿಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ ಅದ್ರ ಬಗ್ಗೆ ಹೇಳಿದ್ರು. ನಂತರ ಎಲ್ ಪಿ ಜಿ ಬಗ್ಗೆ ಹೇಳಿದ್ರು, ಜೊತೆಗೆ ಹೇಗೆ ಖಾಸಗೀಕರಣ ಆಗ್ಬೇಕು, ಹೇಗೆ ಆಗ್ಬೇಕು, ಏನೆಲ್ಲ ಪ್ಲಾನ್ಸ್ ಮಾಡ್ಬೇಕು, ಮತ್ತೆ ಕರ್ನಾಟಕವನ್ನ ಭ್ರಷ್ಟಾಚಾರ ಮುಕ್ತ ಮಾಡಬೇಕು, ಕರ್ನಾಟಕದಲ್ಲಿ ಇನ್ನಷ್ಟು ಸಾಕಷ್ಟು ಬೆಳವಣಿಗೆಗಳನ್ನ ಮಾಡಬೇಕು, ಆ ಬೆಳವಣಿಗೆಗಳನ್ನ ನಾವು ಮಾಡ್ತೀವಿ, ನಮ್ಮ ಸರ್ಕಾರವನ್ನ ಆರಿಸಿ ತನ್ನಿ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರು. ಜೊತೆಗೆ ಬಹುತೇಕ ಅತಂತ್ರ ಸರ್ಕಾರ ರೂಪುಗೊಳ್ಳುತ್ತೆ ಅಂತ ಹೇಳಲಾಗ್ತಾ ಇದೆ, ಆದ್ರೆ ನೀವು ಸಂಪೂರ್ಣ ಸರ್ಕಾರವನ್ನ ತರುವಂತಹ ಜವಾಬ್ದಾರಿ ಮತದಾರರ ಕೈಯಲ್ಲಿದೆ ಅಂತ ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿ ಹೇಳಿದ್ರು.